मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि इस नुस्खे को ट्राई करने के बाद आपकी खांसी गायब होने वाली है। सबसे पहले अदरक को अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे, फाइन पेस्ट बना लेंगे इसका। देन एक पैन में 1 कप गुड़, 2 टेबल स्पून जिंजर पेस्ट, हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर और 1 टेबल स्पून घी डालकर इसे कंटिन्यूसली चमचा चलाते हुए इतना पकाएंगे कि ये हार्ड हो जाए। इसे पानी में डालकर चेक करेंगे कि ये हार्ड होके टूट जाए। देन फौरन से बटर पेपर पर चम्मच की मदद से इसे स्प्रेड कर लेंगे। फिर जल्दी से हाथों को ग्रीस करके इसके राउंड राउंड बॉल्स बना लेंगे। ना तो घर में ही आप जिद्दी से जिद्दी खांसी का इलाज कर सकते हैं।